जैसे मैं आपको अभी बता रहा था इसकी क्रैंक ख़राब है, तो क्रैंक ख़राब होने के कुछ रीज़न बता देता हूँ मैं आपको। जो लोग करते हैं पता नहीं क्यों करते हैं, मेरी तो समझ में नहीं आता है। एक ये ऑयल फ़िल्टर देखो इसका, एक तो लोकल डाल रखा है ये ऑयल फ़िल्टर, और यही चीज़ें सबसे मेन होती हैं। ये लोकल है, और जो ओरिजिनल होता है वो भी दिखा देता हूँ मैं। अगर आप ओरिजिनल ऑयल फ़िल्टर देखोगे तो इस टाइप का कुछ पार्ट नंबर लिखा रहता है इस पर, और इसके कागज़ में बहुत सारा आपको अंतर भी दिख रहा होगा। और ये देखो कैसा हो रहा है, चौक टाइप का ना, मतलब। तो ये लोग पता नहीं क्यों ऐसा करते हैं, लोकल चीज़ें डाल डाल के फिर इंजन को ख़राब कर लेते हैं। एक ये है। दूसरी चीज़ नॉर्मली जो लोग करते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ क्या करते हैं। ये वाला बोल्ट एक दिखाता हूँ मैं आपको इसका। ये रहा यहाँ पे बोल्ट, और ये रहा स्कैनर। तो ये जो मैग्नेट साइड, इसमें दो ऑयल पंप रहते हैं। ये मैग्नेट साइड से जो ऑयल पूरे में घुमाता है उसका पंप का होता है। तो स्टैनर ये देखो ये पूरा चौक हो रहा है। तो सर्विस में ये लोग खोल के साफ़ नहीं करते हैं, और ये नीचे की तरफ लगा रहता है यहाँ पे। ये तो मेन ऑयल का बोल्ट हुआ, इसके नीचे साइड यहाँ पे चैम्बर में लगा रहता है। तो सर्विस में लोग ये भी खोल के साफ़ नहीं करते हैं। अभी मैंने खोला, देखो कितना कचरा है। तो हर सर्विस में इसको भी ज़रूर खुलवाएं और चेक कराएं कि इसमें कोई ब्लॉक तो नहीं हो रहा है कचरा, जैसे ये ब्लॉक हो गया था। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, और बाकी जो और दिखेंगी वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा और समझाऊंगा भी। तो चलते हैं फिर, खोलते हैं इसको पूरा इंजन। क्रैंक डालने के लिए इंजन खोलना पड़ेगा, फिर दिखाते हैं आपको।